नमस्कार। झटपट चटपट घरेलू डिश में आप सब लोग का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड। तो आज हम फिर से एक नया रेसिपी लेकर आए हैं फ्रेंड, एरोमिक थाई कढ़ी फ्रेंड। तो चलिए बनाते हैं एरोमिक थाई कढ़ी फ्रेंड, बिना दही का। तो इसके लिए आप डालिए 1 गिलास, मीडियम ग्लास से देखिए पानी डालेंगे फ्रेंड कढ़ाई में, और 500 ग्राम टमाटर डालेंगे। देखिए फ्रेंड, इस तरह कट करके बीच से चीरा लगा के, ताकि इसका छिलका बिल्कुल निकल जाए फ्रेंड, एकदम बिल्कुल। और 2 मिनट में ये कढ़ी तैयार हो जाता है फ्रेंड। सर्दी जुकाम खांसी सभी से ये बचाता है फ्रेंड। तो ये इसलिए इसको एरोमिक कढ़ी कहते हैं फ्रेंड। और इसको किसी बर्तन से हम ढकेंगे फ्रेंड। देखिए इस तरह ढक दीजिए और फ्लेम मीडियम रखिएगा फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, इसके लिए हमने मीडियम साइज प्याज लिए हैं 4। तो इसको हम इस तरह धो के इसके छिलके को निकाल लिए हैं फ्रेंड। तो इसको मोटा मोटा काटेंगे फ्रेंड, देखिए, ताकि ये अच्छे से फ्राई हो फ्रेंड। पतला नहीं काटेंगे बिल्कुल। देखिए इस तरह आप मोटा मोटा इसको काटिएगा फ्रेंड। जानते हैं फ्रेंड, ये थाई कढ़ी बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही यमी होता है फ्रेंड। ये सर्दी जुकाम खांसी अगर थोड़ा सा भी हो तो बना के और गरम गरम फ्रेंड पी लीजिए, बिना घी बिना तेल का फ्रेंड। थोड़ा सा एकदम हल्का तेल में फ्राई कीजिए और पी लीजिए। इससे आपका सर्दी जुकाम सारा ठीक हो जाएगा फ्रेंड। ये देखिए इसी तरह आप सारे को काट लीजिए फ्रेंड। और झटपट चटपट घरेलू डिश में फ्रेंड बहुत ही अच्छा रेसिपी का, एकदम न्यू रेसिपी का लिंक डला हुआ है फ्रेंड। आप चैनल पे जाएं और न्यू से न्यू रेसिपी देखें फ्रेंड। इसको एरोमिक इसलिए कहते हैं फ्रेंड, बिना मसाला का ये बना हुआ है फ्रेंड। मसाला नहीं, हल्दी नहीं, कुछ भी नहीं फ्रेंड, बिना मसाला का ये कढ़ी, थाई कढ़ी बना हुआ है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, और देखिए लहसुन को भी 2 टुकड़ा 8 10 12 कली लेंगे और बीच से ये चीरा बड़ा बड़ा काटेंगे, छोटा नहीं फ्रेंड। देखिए इस तरह। और कढ़ी पत्ता और 1 चम्मच बेसन हम ले लिए हैं फ्रेंड। और थोड़ा सा चटपटा करने के लिए, इंडियन स्टाइल थोड़ा देने के लिए, तो हम थोड़ा सा सांभर मसाला लिए हैं फ्रेंड, ताकि सांभर मसाले में सभी कुछ होता है, कढ़ी का, अचार का। तो सांभर मसाला से आप बनाइए फ्रेंड। और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और मिर्च। तो जब तक वो सॉफ्ट होता है फ्रेंड, तब तक हम एक बार उसको चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, इसका छिलका देखिए, 2 मिनट बाद ही ये देखिए इसका छिलका अलग होने लगा फ्रेंड। ये देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया और इसका छिलका अलग हो गया। अब इसको निकाल लेंगे फ्रेंड, और इसको ठंडा होने देंगे और इसके छिलका निकाल के तब मिक्सी में पीसेंगे फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, अब इस तरह इसका थोड़ा ठंडा होने के बाद ये देखिए इसका छिलका इस तरह, जैसे आलू छीलते हैं उस तरह हम सारे छिलके को निकाल लेंगे फ्रेंड। देखिए ये देखिए हमारा छिलका बिल्कुल निकल गया फ्रेंड। आप देखिए इसको अच्छे से। तो इसी तरह हम सारे के छिलके को निकाल लेंगे फ्रेंड। अब देखिए ये हमारा कढ़ाई गर्म हो गया फ्रेंड। अब इसमें हम 1 चम्मच तेल डालेंगे, बड़ा चम्मच सब्जी वाला से। बस 1 चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने देंगे फ्रेंड बिल्कुल। देखिए फ्रेंड, तेल गर्म हो गया।
सबसे पहले ये लहसुन देंगे। लहसुन बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक होता है फ्रेंड, सर्दी जुकाम के लिए। जो आप बच्चों को ऐसे भी सरसों तेल में आप इसको फ्राई करके खिलाएंगे तो सर्दी जुकाम नहीं होगा फ्रेंड। भून जाए तो उसके बाद हम प्याज डालेंगे फ्रेंड, हल्का फ्राई करना है। ये सब घरेलू दवा है जो सर्दी जुकाम से बचाता है फ्रेंड। थोड़ा सा लाल रेडनेस हो जाए बस। ये देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा गोल्डन होने दीजिएगा। ये देखिए हल्का सा हमारा ये गोल्डन हो गया फ्रेंड। अब इसमें हम डाल लेते हैं हरी मिर्च। बस, और ये कटा हुआ सारा प्याज। सभी चीज को, कोई चीज को ज्यादा फ्राई नहीं करना है फ्रेंड। ये देखिए, अब इसको धीरे धीरे फ्राई होने देंगे फ्रेंड। ये देखिए, और इसके साथ ही इसको फ्राई कर लेंगे। अब इसको 5 मिनट और इसी तरह फ्राई करेंगे फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, 5 मिनट बाद हल्का फ्राई हो गया। अब हम ये फ्रेंड देखिए, जो मिक्सी में पीसे थे इसको थोड़ा सा हम छान लेंगे ताकि इसमें थोड़ा मोटा है वो निकल जाएगा फ्रेंड। इस तरह एक छन्ना में, ये देखिए, सारा देखिए निकाल लिया फ्रेंड। इसी तरह झाड़ते हुए आप भी, और इसका वेस्ट का चटनी बना के खा लीजिएगा। धनिया पत्ता, मिर्चा, मूली डाल के, और इसको फिर से मिक्सी में पीसेंगे और इसका चटनी बन जाएगा फ्रेंड। इसको बर्बाद नहीं करना है फ्रेंड, कोई भी चीज बर्बाद नहीं करना है फ्रेंड। ये देखिए, ये हमारा देखिए कितना अच्छा हो गया। अब इसमें हम फ्रेंड जो बेसन लिए थे 1.5 चम्मच, उसको, ये देखिए फ्रेंड, ये बेसन 1 से 1.5 चम्मच पानी डाल के इसमें हम डाल लेंगे फ्रेंड, और इसको फिर से इस तरह चलाएंगे फ्रेंड, और इसको उबलने देंगे थोड़ा देर। इसमें और पानी डालेंगे फ्रेंड। ये देखिए, दो हम 2 बाउल इसमें पानी इस बाउल से डाल लिए फ्रेंड, और इसके साथ उबलने देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा मसाला डाल लेंगे फ्रेंड। मीडियम फ्लेम पे ही इसको बॉयल होने दीजिए। हल्का उबाल आ गया। अब इसमें 1.5 चम्मच, ये देखिए 1.5 चम्मच, हम इस चम्मच से, बड़े चम्मच से सांभर मसाला डालेंगे 1.5 चम्मच। ये देखिए, और इसको अच्छी तरह चलाएंगे। एकदम से और देखिए फ्रेंड, 1 चम्मच, बड़ा चम्मच से देखिए फ्रेंड 1.5 चम्मच शिमला लाल मिर्च, ताकि हमारा कलर भी अच्छे से आ जाए।
अब इसको अच्छे से चलाएंगे ताकि लम्स गुठली बिल्कुल ना रहे फ्रेंड। ये देखिए, ये देखिए हमारा लम्स गुठली बिल्कुल नहीं रहा और कितना अच्छा ये कढ़ी बनकर तैयार हो गया फ्रेंड। देखिए ये कितना गाढ़ा भी हो गया फ्रेंड। अगर आपको पतला करना है फ्रेंड तो आप पानी ज्यादा डाल सकते हैं। अगर थोड़ा सा गाढ़ा करना है ज्यादा फ्रेंड तो आप बेसन का मात्रा थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा सकते हैं फ्रेंड। तब ये कढ़ी दमदार बहुत ही अच्छा होगा फ्रेंड। पतला गाढ़ा तीखा आप अपने अनुसार कर सकते हैं फ्रेंड। और इसमें डालेंगे फ्रेंड अब स्वाद अनुसार काला नमक। काला नमक यूज करने से टेस्ट इसका 2 गुना हो जाएगा। 2 बार बॉयल आने दीजिए, उसके बाद ये कढ़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगा फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, ये अब हमारा देखिए बॉयल हो गया और बिल्कुल तैयार हो गया फ्रेंड। देखिए फॉरेन स्टाइल में एकदम। तो चलिए फ्रेंड अब इसको सर्व करते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, सर्व करने से पहले थोड़ा सा हम धनिया पत्ता डाल लेंगे ताकि ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगे फ्रेंड। इसको चावल रोटी जिसके साथ आपको मर्जी करे फ्रेंड खाइए। कढ़ी बनकर तैयार हो गया फ्रेंड, इसको सर्व कीजिए, खाइए, सर्दी खांसी दूर भगाइए और झटपट झटपट घरेलू डिश में अपना अनुभव जरूर लिखिए फ्रेंड। और ज्यादा से ज्यादा शेयर सब्सक्राइब करें फ्रेंड और बेल आइकन जरूर प्रेस करें फ्रेंड, नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा फ्रेंड। यूनिक से यूनिक रेसिपी देखे झटपट झटपट घरेलू डिश में फ्रेंड और अपना अनुभव जरूर लिखे फ्रेंड। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।